हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं 600 रुपये के अंदर आने वाले एक कार स्पीकर की, जो कि साउंड बोर्ड कंपनी का है और मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग शुरू। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये बॉक्स स्पीकर का है। तो अब इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले देखते हैं इस बॉक्स पे क्या लिखा हुआ है। पीछे इस बॉक्स में देखिए ये सब लिखा हुआ है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन है। दोस्तों, इसकी 1 साल की वारंटी भी है और इसके साइड में भी कुछ लिखा हुआ है। तो चलिए फिर करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। दोस्तों, इसके साथ एक केबल आई है और कुछ स्क्रू आए हैं जो इसे फिक्स करने में काम आएंगे। अब देखते हैं स्पीकर में क्या क्या आता है। इसमें 2 स्पीकर हैं जो कि 4 इंच के हैं। साथ में इसमें ग्रिल भी लगी हुई आई है, तो अगर डोर में लगाएंगे तो काम आएगी। इसके अंदर एक 4 इंच का स्पीकर है, जैसे आप देख सकते हैं, और इसके अंदर ट्विटर भी लगे हुए हैं और साथ में इसकी एक ग्रिल है। ये डैशबोर्ड के लिए परफेक्ट है। इसे मैं अल्टो में फिक्स करूँगा। पूरा वीडियो देखिए दोस्तों, आपको इसका रिव्यू भी साउंड भी सुनाएंगे और फिक्स कैसे करना है वो भी बताएंगे। इसका दूसरा स्पीकर है, सेम वही 4 इंच का स्पीकर है, साथ में ट्विटर और ये ग्रिल है जो कि डोर में लगाओगे तो काम आएगी। वैसे गाड़ी में डैशबोर्ड पे ग्रिल पहले से आती है, तो इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी नहीं अगर आप डैशबोर्ड में इसे लगाते हैं तो। बाकी ये इसको आप पीछे भी लगा सकते हैं, डिक्की में भी। अब दोस्तों करते हैं इसका साउंड रिव्यू। दोस्तों, आप देख सकते हैं इस ग्रिल को हटाना है और बस इस स्पीकर को यहाँ पे फिट करना है। ये जिसके अंदर जो स्क्रू दिए हुए थे उसको इनमें स्क्रू करना है, बस ये फिट हो जाएंगे ऐसे ही। दूसरी साइड भी बस ऐसे ही करना है और ये आसानी से फिट हो जाएंगे। आप इसे घर पे खुद ही फिट कर सकते हैं। और दोस्तों, इससे सस्ते बेस्ट और सस्ते स्पीकर नहीं मिल सकते। अब करते हैं इसका साउंड रिव्यू। Yo, honey singer. मेरे यार बिल्ली शुरू तो कहंदे मेरी चॉइस बड़ी अलग है। हेलो तू आगे मेरे यार मैनू कहंदे मेरी चॉइस बड़ी अलग है।